रहा था। माई लव इज इन अ व्हील चेयर फुल इमोशनल स्टोरी। बारिश की हल्की हल्की बूंदें शहर की सड़कों को भिगो रही थीं। ठंडी हवा चल रही थी और लोग अपने अपने काम में व्यस्त थे। उसी शहर के एक छोटे से कैफे में बैठा था डस्टिन, एक साधारण सा लड़का, लेकिन दिल से थोड़ा अलग। डस्टिन की आदत थी लोगों को ऑब्जर्व करने की। वो अक्सर लोगों के हाव भाव देखकर उनकी जिंदगी के बारे में सोचता रहता था। लेकिन उस दिन उसकी नज़र अचानक एक लड़की पर जाकर ठहर गई। वो लड़की अकेली बैठी थी, बेहद खूबसूरत, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी उदासी थी। डस्टिन खुद को रोक नहीं पाया और धीरे धीरे उसके पास जाकर बोला, हे, क्या मैं यहां बैठ सकता हूं? लड़की ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और थोड़े एटीट्यूड में बोली, डिपेंड्स। तुम बोरिंग तो नहीं हो? डस्टिन मुस्कुराया, मैं बोरिंग नहीं हूं, लेकिन अगर तुम हो तो मुझे भागना पड़ेगा। लड़की हल्का सा हंस पड़ी और यहीं से शुरू हुई एक अनोखी बातचीत। दोनों के बीच बातें होने लगीं, कभी मजाक, कभी हल्की फुल्की नोकझोंक। कुछ ही देर में ऐसा लगने लगा जैसे वो एक दूसरे को पहले से जानते हों। लड़की ने अपना नाम बताया और जाते जाते डस्टिन को अपना नंबर भी दे दिया। डस्टिन के चेहरे पर मुस्कान थी। उसे लगा जैसे उसकी जिंदगी में कुछ नया शुरू होने वाला है। लेकिन जैसे ही लड़की उठी, सच सामने आया। वो व्हीलचेयर पर थी। डस्टिन कुछ पल के लिए फ्रीज हो गया। उसके दिमाग में अचानक कई ख्याल आने लगे। क्या मैं ऐसी लड़की के साथ रह पाऊंगा? लोग क्या कहेंगे? क्या ये जिंदगी आसान होगी? और इन सब सवालों ने उसकी सोच को बदल दिया। उसने चुपचाप वो नंबर फेंक दिया और वहां से चला गया। कुछ हफ्तों बाद डस्टिन की जिंदगी पहले जैसी ही हो गई, खाली, बोरिंग और बिना किसी एक्साइटमेंट के। उसे एक नई नौकरी मिलती है, एक प्राइवेट ड्राइवर की। पहले दिन वो तैयार होकर काम पर पहुंचता है, लेकिन जैसे ही वो दरवाजा खोलता है, उसके सामने वही लड़की खड़ी होती है, वही जिससे वो कैफे में मिला था। डस्टिन के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। लड़की भी उसे पहचान लेती है, लेकिन इस बार उसकी आंखों में मुस्कान नहीं, बल्कि एक ठंडी खामोशी होती है। तो तुम ही मेरे नए ड्राइवर हो? डस्टिन कुछ बोल नहीं पाता, बस सिर हिला देता है। शुरुआत में दोनों के बीच ऑकवर्ड साइलेंस रहता है। डस्टिन को अपनी गलती का एहसास होने लगता है, लेकिन वो कुछ कह नहीं पाता। धीरे धीरे वो छोटी छोटी बातें करने की कोशिश करता है। लड़की भी जवाब देती है, लेकिन एक दूरी बनाए रखती है। दिन बीतते जाते हैं। डस्टिन उसे हर दिन अलग अलग जगहों पर ले जाता है, अस्पताल, पार्क, ऑफिस। और इसी दौरान वो लड़की की असली जिंदगी को समझने लगता है। वो देखता है कि वो लड़की बाहर से स्ट्रांग दिखती है, लेकिन अंदर से बहुत अकेली है। लोग उसे सहानुभूति की नज़र से देखते हैं। कुछ लोग उसे इग्नोर करते हैं, लेकिन कोई भी उसे सच में समझने की कोशिश नहीं करता। एक दिन बारिश हो रही होती है। लड़की बाहर खड़ी होती है और भीग रही होती है। डस्टिन दौड़कर उसके पास जाता है। तुम भीग जाओगी? लड़की मुस्कुराती है। कभी कभी भीगना अच्छा लगता है, इससे दर्द थोड़ा कम हो जाता है। उस दिन पहली बार डस्टिन उसकी आंखों में छिपे दर्द को महसूस करता है, और उसी दिन से उनके बीच की दूरी कम होने लगती है। एक रात डस्टिन उसे आउटडोर मूवी दिखाने ले जाता है। खुले आसमान के नीचे स्क्रीन पर फिल्म चल रही होती है और दोनों एक साथ बैठे होते हैं। वहां कोई नॉइज नहीं, सिर्फ हवा की आवाज और दिल की धड़कन। लड़की धीरे से कहती है, तुम पहले जैसे नहीं लगते। डस्टिन उसकी तरफ देखता है, शायद क्योंकि मैं अब तुम्हें सच में देख रहा हूं। दोनों के बीच एक गहरा कनेक्शन बन जाता है। सच का सामना। धीरे धीरे डस्टिन को पता चलता है कि लड़की की शादी फिक्स हो चुकी है, लेकिन वो खुश नहीं है। वो शादी सिर्फ एक मजबूरी है, परिवार के दबाव में लिया गया फैसला। डस्टिन के दिल में दर्द होता है, लेकिन वो कुछ कह नहीं पाता। शादी का दिन आ जाता है। सब कुछ तैयार होता है। लड़की दुल्हन के जोड़े में बैठी होती है, लेकिन उसकी आंखों में खुशी नहीं होती। उसी समय उसे डस्टिन की याद आती है, उसकी बातें, उसकी केयर, उसका सच्चा प्यार, और अचानक वो फैसला लेती है। वह शादी छोड़ देती है। लड़की सीधे डस्टिन के पास जाती है। डस्टिन हैरान रह जाता है। लड़की उसकी आंखों में देखती है और कहती है, मुझे कोई परफेक्ट इंसान नहीं चाहिए, मुझे वो चाहिए जो मुझे दिल से समझे। डस्टिन की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो मुस्कुराता है और उसका हाथ पकड़ लेता है, और यहीं से शुरू होती है उनकी नई जिंदगी। इस कहानी की सबसे बड़ी सीख है, सच्चा प्यार किसी की कमजोरी नहीं देखता, वो सिर्फ दिल देखता है। कभी भी किसी इंसान को उसकी बाहरी हालत से जज मत करो, क्योंकि असली खूबसूरती अंदर होती है। द एंड।